हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त जय किशोर शर्मा और आप देख रहे हैं ऑडियो बोर्ड ऑल। तो दोस्तों, हमारे चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे ओनली वन हमिंग के लेके। आपका एम्पलीफायर हो या होम थिएटर हो, मैं जो तरीके आज बताने वाला हूँ उस तरीके को फॉलो करेंगे तो 100% आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि हमिंग को लेके ना बहुत सारा रीज़न होता है, जो कुछ रीज़न मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आपको प्रैक्टिकल करके इस वीडियो में तो नहीं दिखाऊंगा, लेकिन आपको मैं जो तरीका बताने वाला हूँ इसको फॉलो कीजिए, आपका हमिंग 100% ठीक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है, शुरू से अंत तक देखेंगे, पूरा आपको समझ में आ जाएगा। नहीं तो कुछ समझ नहीं आएगा, फिर आप कमेंट करेंगे। जैसे हमारा एक भाई कमेंट किए थे कि हमारा भी सेम प्रॉब्लम है। मतलब मैं जो होम थिएटर के ऊपर मैं कुछ बता रहा था कि कैपेसिटर लगा के ऐसा करके वैसा करके आप इसको सही कर लीजिए। तो दोस्तों, सिर्फ कैपेसिटर लगाने से नहीं होता है। ठीक है, कैपेसिटर किस केस में लगाते हैं? जब हमारा सब चीज़ कंप्लीट रहता है, उसके बाद हमको उसको पंच अच्छा नहीं मिल रहा है, तो उस जगह पे आपको कैपेसिटर की ज़रूरत पड़ता है। ठीक है, तो हमारा वोल्टेज जब ड्रॉ होते रहता है उस समय में हमको एक एक्स्ट्रा कैपेसिटर लगाना पड़ता है या फिर ज़्यादा माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर लगाना पड़ता है। वोल्टेज आप मत बढ़ाइए, जो आपका कैपेसिटर का माइक्रोफेरेड होता है उसको बढ़ा के लगा दीजिए, तो आपका पंच अच्छा मिलेगा, नॉइस थोड़ा कम हो जाएगा। क्योंकि उसमें पावर बराबर मिलेगा तो नॉइस तो कम होना ही है। ठीक है दोस्तों, तो पहले हम आपको एक तरीका बताता हूँ। सबसे स्टार्टिंग तरीका क्या करना है दोस्तों, जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास एक ये पावर सप्लाई बोर्ड है। ठीक है, जो पिछले वीडियो में आपको बताए थे, बनाए थे इसको। ठीक है, समझ लीजिए कि यहाँ से हमारा पावर सप्लाई है, हमारा ट्रांसफार्मर से यहाँ से आ रहा है। आपको ऐसा नहीं है कि आपको ये सेपरेट आपको पावर सप्लाई होगा। अगर पावर सप्लाई सेपरेट है तो उसके लिए आपको बता देता हूँ। तो यहाँ से आपको पूरा कंप्लीट आपको पहले देखना है कि हमारा ये ट्रांसफार्मर है, ये हमारा कॉपर का है या एल्युमिनियम का है। ठीक है, तो पहले इसको देखना है, ये कॉपर में होना चाहिए। ठीक है, और एल्युमिनियम में है तो थोड़ा बहुत नॉइस आएगा। ऐसा कुछ नहीं है कि एल्युमिनियम का नहीं चलेगा, वो भी चलता है, लेकिन थोड़ा बहुत नॉइस उसमें आएगा। ठीक है, यहाँ से जब हमारा ब्रिज रेक्टिफायर से होकर के जो हमारा सप्लाई यहाँ से निकलता है दोस्तों, यहाँ से जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर लगा है, एक शेयर से यहाँ से जो निकलता है सप्लाई, यहाँ पे आने के बाद में जो हमारा आउट होता है, जो हमको एम्पलीफायर को देने के लिए रेडी होता है, तो यहाँ पे आपको वोल्टेज प्रॉपर देख लेना है कि हमारा जो यहाँ ट्रांसफार्मर से जो आ रहा है वो प्रॉपर वोल्टेज यहाँ पर हमको मिल रहा है नहीं मिल रहा है। कैपेसिटर लगने के बाद में प्रॉपर वोल्टेज से ज़्यादा ही आपको यहाँ पर दिखाएगा। जैसे मान लीजिए 20/020 का ट्रांसफार्मर है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर 25 भी दिखा सकता है, 20 भी दिखा सकता है, या फिर 18 भी दिखा सकता है, उससे कोई दिक्कत नहीं। इससे अगर ज़्यादा कम होता है तो आपको यहाँ से पहले आपको ब्रिज रेक्टिफायर को सही करना होगा, या फिर इसका कैपेसिटर खराब होगा, इसको सही करना होगा। ठीक है, 18 से नीचे नहीं रहना चाहिए अगर 20/020 को ट्रांसफार्मर है तो। ठीक है, इसके बाद अब जब ट्रांसफार्मर से यहाँ से आ गया पूरा सप्लाई, तो यहाँ से ओके हो चुका है तो। ठीक है दोस्तों, अब हमारे पास एक एग्जाम्पल के लिए एक 2-in-1 का होम थिएटर बोर्ड है। इसमें भी इसी में दिखा सकता हूँ। जैसे कि यहाँ पे हमारा ये लगा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं डायोड लगा हुआ है, ये ब्रिज रेक्टिफायर हो गया। यहाँ से जो हमारा सप्लाई बनता है दोस्तों, ये तो हमारा सप्लाई कंप्लीट हो गया कि सब कुछ ठीक है, तो समझ लीजिए यहाँ से हमारा कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखेंगे तो आगे क्या देखना है आपको दोस्तों, कि हमारे जितना भी कंपोनेंट्स इसमें लगा होता है, सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, जैसे कि इसमें आपको दिखाता है, इसमें पूरा कंपोनेंट्स लगा है। देख लीजिए, ये 44 का बोर्ड है दोस्तों। समझ लीजिए इसमें हमको हमिंग आ रहा है, और इसमें जितना भी कंपोनेंट्स लगा है ना, सभी को अब एक बार इस तरह से हिला हिला के चेक कर लीजिए। कोई कंपोनेंट्स मेरा फेल तो नहीं हो चुका है। उसका जो पुराना होता है दोस्तों इसका सोल्डरिंग, तो कभी कभार क्या होता है, इसका सोल्डरिंग भी छूट जाते हैं, जाने से आपका हमिंग आने लगता है। ठीक है दोस्तों, जैसे कि देख लीजिए यहाँ पे सभी को मैं हिला रहा हूँ, तो एक यहाँ पे देखिए ये हमारा लूज आ रहा है, देख रहे हैं, ये लूज आ रहा है। मतलब अब ये इसको भी आप चलाइएगा, जहाँ से जब लूज आ रहा है तो इसमें हमिंग पक्का है कि आएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ से मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, देख रहे हैं ये हिलने का, ये दिख रहे हैं, ये यहाँ से हमारा सोल्डरिंग छोड़ दिया है दोस्तों। इस तरीके से आप इसको भी चेक कीजिए, और सभी पे एक बार सोल्डरिंग डाल के, एक बार आप आयरन जो है डाल करके एक बार इसको चेक कर लीजिए। इसको कहीं से भी कोई भी फेल नहीं होना चाहिए। ठीक है, पुराना होने के बाद में बोर्ड में ये भी समस्या आता है। ठीक है, ये बाद आप क्या करेंगे दोस्तों, इसका जो हमारा हीट सिंक है, हीट सिंक अगर यहाँ पर लगा है, उसको आप हाथ रख के देखिए, थोड़ा देर चलाने के बाद में अगर ये हीट होता है हीट सिंक आपका, तो समझ लीजिए चाहे आपका जो भी आईसी हो, ट्रांजिस्टर हो, जो भी हो, अगर हीट हो जैसे समझ लीजिए कि हमारा मॉसफेट ख़राब है, या ट्रांजिस्टर ख़राब है, या फिर हमारा आईसी ख़राब है। तो उसको पहले चेक कीजिए प्रॉपर। ठीक है, और वो सही निकल रहा है तो ठीक है, इसको हीट सिंक को आप थोड़ा और बड़ा कर दीजिए। हीट सिंक जो निकाल छोटा लगा है तो उसको और निकाल के बड़ा लगा दीजिए। ठीक है, जब ये गर्म नहीं होगा तो भी आपका जो हमिंग प्रॉब्लम है नहीं आएगा। ठीक है, और दूसरी बात, इस सप्लाई पे जो लगा हुआ कैपेसिटर है,
अगर कम माइक्रोफेरेड का है तो इसको थोड़ा बढ़ा के और ज़्यादा माइक्रोफेरेड का लगा दीजिए। ठीक है, ये इतना रीज़न हुआ दोस्तों जो आपका हमिंग को लेके था। ठीक है, और बहुत सारा समस्या होता है दोस्तों इसमें हमिंग को लेके। जैसे समझ लीजिए हमारे पास में ये वायर होता है दोस्तों, ये वायर भी है ना, सील्डेड वायर इसमें यूज करना चाहिए। इस तरह से ओपन वायर होता है दोस्तों, ये इस तरह से ओपन वायर नहीं यूज करना चाहिए। ओपन वायर से क्या होता है, मान लीजिए हमारा इनपुट का सेक्शन यहाँ से आ रहा है, ठीक है, और यहाँ से आउटपुट हो रहा है, तो आउटपुट और इनपुट दोनों एक ही जगह पे अटैच होकर अगर आ जा रहा है ना, तो भी आपको हमिंग आएगा। इस सभी को सेपरेट जगहों से इसको लेना है। जो आउटपुट है तो सिर्फ आउटपुट की जगह से निकलना चाहिए, किसी और तार से अटैच नहीं होना चाहिए। अगर सील्डेड वायर है तो दूसरे से इसको जल्दी कुछ कनेक्शन नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, और ये ओपन वायर है तो ओपन वायर एक दूसरे से सील्डेड हो जाता है दोस्तों, अटैचिंग हो जाता है, इसलिए भी हमिंग आता है। ठीक है, तो ये सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो बड़ा हो रहा है, अगर किसी तरह का आपको समस्या हो, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। प्लीज़ कमेंट करके मुझसे ज़रूर पूछिए, मैं आपको ज़रूर उसका रिप्लाई दूंगा। 24 घंटे के अंदर आपको रिप्लाई मिलेगा। ठीक है दोस्तों, नहीं मिला तो फिर से एक बार कमेंट कीजिए, मैं आपका रिप्लाई 100% दूँगा। मेरा जो फ़र्ज़ है वो आपको मैं बताया हूँ। आगे भी आने वाले वीडियो में एक क्लॉक के बोर्ड का है, उसका साउंड टेस्ट भी करके दिखाने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, और उसका पूरा रिव्यू करके मैं तो वीडियो बना चुका हूँ, आपको स्क्रीन पे लास्ट में दे दूँगा। और उसका पूरा साउंड टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ, बैटरी से कैसे चलाएंगे ये भी सारा चीज़ उसमें बताने वाला हूँ। तो आने वाले वीडियो को इंतजार कीजिए, तब तक के लिए बाय बाय।